आखिर ऐसा क्यों है? जब नाजी जर्मन वाले वर्ल्ड वॉर 2 के टाइम एरोप्लेन से बम गिराते थे तब उनके बम नीचे गिरते थे, सिटी को मारते थे। नहीं नहीं, आप जैसा सोच रहे हो सब कुछ भी नहीं है। असल में बात ऐसी है, उस टाइम के नाजी जर्मन लीडर मतलब हमारे एडोल्फ हिटलर चाचा चाहते थे कि जब भी वो अपनी मेड इन जर्मन बम अपने दुश्मन देश के ऊपर गिराए तब उस देश की जनता और लीडरों की यह साउंड सुन के फटके हाथ में आ जाए। और यही वजह है उस टाइम के जर्मन इंजीनियरों ने उनके बनाए हुए बम के ऊपर ऐसी बांसुरी जैसे दिखने वाले इंस्ट्रूमेंट को फिट करते थे जिसकी वजह से ऐसी खतरनाक आवाज निकलती थी जिसके सुन को भाई रूह खौफ जाता था।